अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? ठीक ठाक। आज मैं जो है आपको अल्फ़ाबेट्स के साउंड के बारे में बताना चाहती हूँ, या दूसरे लफ्ज़ों में हम कह सकते हैं, या आप इमेजिन करें कि जैसे कि अल्फ़ाबेट्स जो है वो इसे हम 3 हिस्सों में जो है डिवाइड करते हैं। जस्ट लाइक फर्स्ट थिंग है पिक्चर, जो आपकी ये आप देख रहे हो, ये इसकी पिक्चर, आप इसको ले लें। और जो ए है वो उसका नेम होगा, ठीक है। और ये वाला इसका साउंड है, ठीक है। पिक्चर और ये ए इसका नाम, और दिस वन इज साउंड। ओके, अभी मैं आपको बताऊंगी कि आपने किस तरह साउंड के साथ बच्चों को सिखाना है, क्योंकि अभी हम आगे जो है वर्ड स्टार्ट करेंगे। और वर्ड को जो है समझने के लिए सबसे पहले आपको अल्फ़ाबेट्स के जो साउंड है, लेटर के साउंड, उसका जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। फर्स्ट वन इज़ ए आ, ए आ। This one is B, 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 B. Okay. C, K, C, K. D, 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 D. E, A, E, A. Just like elephant. Okay. F, F. Just like fish. ओके, नेक्स्ट है जी ग। ज़्यादातर बच्चे से जी ज बोलते हैं, तो आप उसे जो है ये सिखाए, जी ज नहीं होता बल्कि जी ग। ओके, जी ग, ग्लास। ओके, नेक्स्ट वन है एच, एच, ठीक है, हॉर्स, हॉर्स। नेक्स्ट है आई, आई, आई को आई भी कह सकते हैं, ई की साउंड भी है, जस्ट लाइक आइसक्रीम एंड इग्लू। ओके, नेक्स्ट है जे ज, जे ज, जस्ट लाइक जक। ओके, के है के ख, किंग, काइट। ओके, एल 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 एल। अपने जो ज़बान है उसे जो है टर्न करना है पीछे की तरफ, लॉलीपॉप। ओके, एम एम ओके, एन एन नेस्ट। ओके, ओ अ, ओ अ, just like octopus, orange. P, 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 just like parrot. Okay, Q, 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 just like queen, just like queen. R, अपने जो टंग है उसे पीछे की तरफ मोड़ना है, ठीक है। R, रोज, ठीक है, रैबिट। ओके, एस है नोट सा, एस जस्ट लाइक स्नैक की आवाज़ निकालते हैं, ठीक है। एस स्नैक। ओके, टी ट, टी ट, जस्ट लाइक टोमेटो। यू अम्ब्रेला। ओके, वी को वा नहीं कहना। ओके, वी को क्या कहना है, जो आपके टीथ है उसे आपने अपने निचले वाले लिप पे लाना है, सॉरी, अपने नीचे वाले जो लिप है उस पे लाना है, ठीक है, होंठ पे। ओके, डब्ल्यू वॉच। ओके, एक्स एक्स, के और एस को मिक्स करके बोलना है, जस्ट लाइक बॉक्स, फॉक्स, ठीक है, एक्स क्स। ओके, वाई या, जस्ट लाइक यो यो। ओके, जेड, जस्ट लाइक द साउंड ऑफ बी, जेड। ओके, अभी आपने बच्चों से ये फ्लैश कार्ड आप बनवा सकते हो घर में, और फिर बच्चों से आप ये पूछ सकते हो, ठीक है। या आप इसकी
जो है वीडियो भी बना सकते हो। दरमियान दरमियान से आप बच्चों से पूछे कि व्हाट इज़ द साउंड ऑफ बी, व्हाट इज़ द साउंड ऑफ ई, व्हाट इज़ द साउंड ऑफ एस टी। ठीक है, दरमियान दरमियान से आप बच्चों से पूछे, फिर उसकी वीडियो हमें ज़रूर अरसाल करें। ये आपने ओरली बच्चों से पूछना है। ठीक है, थैंक यू।